नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है रंजीत सिंह जी के स्टडी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम लोग 5000 एमसीक्यू सीरीज का पार्ट 8 करने वाले हैं। इसमें हम लोग टॉप 50 महत्वपूर्ण एमसीक्यू करेंगे। इसमें सामान्य ज्ञान के प्रश्न होंगे। यह प्रश्न आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे, इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। इसमें हम लोग जीएस, स्टैटिक जीके, पॉलिटी, साइंस ऐसे ही अन्य सब्जेक्टों के सभी मिक्स एमसीक्यू करेंगे। आगे देखते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। आपका पहला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन पहली बार कब और कहाँ गाया गया था? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 1911 कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में वर्तमान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? इसके ऑप्शन है 8, 10, 12 या 14। का सही जवाब है ऑप्शन सी, भारतीय संविधान में वर्तमान में कुल 12 अनुसूचियां हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था? इसके ऑप्शन है 1935, 1947, 1949 या 1950। का सही जवाब है ऑप्शन सी 1949 को भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? ये ऑप्शन है फीमर, टिबिया, स्टेपेज या मलेरिया। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपेज है जो कान में पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, किस ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से भी जाना जाता है? इसके ऑप्शन है मंगल, शुक्र या बुध या शनि को। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सती प्रथा का अंत 1829 में करने का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को जाता है? के ऑप्शन है लॉर्ड डलहौजी या लॉर्ड कर्जन या लॉर्ड विलियम बेंटिंग या लॉर्ड माउंटबेटन। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, लॉर्ड विलियम बेंटिंग को सती प्रथा का अंत 1829 में किया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की कौन सी परत हमें सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी किरणों से बचाती है? इसके ऑप्शन है जो मंडल या सप्तम मंडल या आयन मंडल या ओजोन परत। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, ओजोन परत। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एड्स का फुल फॉर्म क्या है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम एड्स का फुल फॉर्म होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले किस राज्य में लागू की गई थी? ये ऑप्शन है गुजरात में, मध्य प्रदेश में या राजस्थान में या आंध्र प्रदेश में। का सही जवाब है ऑप्शन सी, राजेश में राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले लागू की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से के कारण होता है? इसके ऑप्शन है विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी या विटामिन डी की कमी से। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, करो या मरो का प्रसिद्ध नारा किसने दिया था? इसके ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी या भगत सिंह या जवाहरलाल नेहरू। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थित है? इसके ऑप्शन है रावी, ब्यास, सतलज या चिनाब। का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, सतलज। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पीलिया रोग शरीर के किस अंग को मुख्य रूप से प्रभावित करता है? इसके ऑप्शन है हृदय, मस्तिष्क या यकृत या फेफड़े। का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यकृत।
पीलिया रोग शरीर के यकृत को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक वयस्क मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? इसके ऑप्शन है 206 या 208 या 300 या 306। का सही जवाब होगा ऑप्शन ए। एक वयस्क मानव शरीर में कुल 206 हड्डियां होती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। अगला प्रश्न है, इस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? इसके ऑप्शन है कृष्णा को या कावेरी को या गोदावरी को या तुंगभद्रा को। का सही जवाब है ऑप्शन सी। गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिखों का प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? इसके ऑप्शन है लुधियाना, जालंधर या चंडीगढ़ या अमृतसर। का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, अमृतसर। सिखों का प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर अमृतसर में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया भारत का एक खोज पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसके ऑप्शन है महात्मा गांधी, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर या जवाहरलाल नेहरू या बाल गंगाधर तिलक। का सही जवाब है ऑप्शन सी, जवाहरलाल नेहरू ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रथम एशियाई खेल वर्ष 1991 कहाँ आयोजित किए गए थे? इसके ऑप्शन है टोक्यो में, नई दिल्ली में या जकार्ता में या बैंकॉक में। का सही जवाब है ऑप्शन बी, नई दिल्ली में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विद्युत धारा की इकाई क्या है? इसके ऑप्शन है वोल्ट, जूल या एम्पियर या ओम। का सही जवाब है ऑप्शन सी, एम्पियर। विद्युत धारा की इकाई एम्पियर होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा लगभग कितनी प्रतिशत है? इसका ऑप्शन है 21%, 78%, 0.03% या 31%। का सही जवाब है ऑप्शन ए, 21%। पृथ्वी के वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा लगभग 21% होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? ये ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह, गुरु रामदास या गुरु नानक देव जी या गुरु तेग बहादुर। का सही जवाब है ऑप्शन सी, गुरु नानक देव सिख धर्म के संस्थापक थे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में पहली रेल 1853 ईस्वी में कहाँ से कहाँ तक चली थी? ये ऑप्शन है मुंबई से पुणे या मुंबई से ठाणे या हावड़ा से हुगली या चेन्नई से अरक्कोणम। का सही जवाब है ऑप्शन बी, मुंबई से ठाणे। भारत में पहली रेल 1853 में चली थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, जालियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष और कहाँ हुआ था? ये ऑप्शन है 1917 लाहौर में या 1919 अमृतसर में या 1920 दिल्ली में या 1922 चौरी चौरा में। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, 1919 को अमृतसर में जालियांवाला हत्याकांड हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? इसके ऑप्शन है चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह या राम प्रसाद बिस्मिल या सुभाष चंद्र बोस ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और आपको कमेंट करके बताना है कि आपने 50 प्रश्नों में से कितने प्रश्नों का आंसर आपको पहले ही पता था। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? इसके ऑप्शन है अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार या सी के नायडू पुरस्कार। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध खजुराहो के मंदिर किस वंश के शासकों द्वारा बनवाए गए थे? इसके ऑप्शन है चोल द्वारा,
या पल्लवों द्वारा या चालुक्य द्वारा या चंदेल द्वारा? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, चंदेल द्वारा खजुराहो के मंदिरों का बनवाए गए थे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? इसके ऑप्शन है जयपुर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ या ग्वालियर। का सही जवाब है ऑप्शन सी, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? ये ऑप्शन है जीवी मावलंकर या सुकुमार सेन या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या सोमनाथ चटर्जी। दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, जीवी मावलंकर भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व में नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू किए गए थे? इसके ऑप्शन है 1895 या 1901 को या 1913 को या 1929 को। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, 1901 को नोबेल पुरस्कार शुरू किए गए थे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? इसके ऑप्शन है यूरोप, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया या दक्षिण अमेरिका। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य या त्योहार है? इसके ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, असम या त्रिपुरा। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, असम। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? असम राज्य का है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, 1913 ईस्वी में गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? इसके ऑप्शन है लाला हरदयाल ने या भगत सिंह ने या बी.डी. सावरकर ने या रास बिहारी बोस ने। का सही जवाब है ऑप्शन ए, लाला हरदयाल ने 1913 ईस्वी में गदर पार्टी की स्थापना की थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रेड क्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच अंतरराष्ट्रीय सीमा है? इसके ऑप्शन है भारत और चीन, ऑप्शन बी भारत और पाकिस्तान, ऑप्शन सी भारत और अफगानिस्तान, ऑप्शन डी पाकिस्तान और अफगानिस्तान। का सही जवाब है ऑप्शन बी, भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ की स्थापना किस तिथि को हुई थी? ये ऑप्शन है 15 अगस्त 1945 या 24 अक्टूबर 1945 या 10 दिसंबर 1948 या 26 जनवरी 1950 को। का सही जवाब है ऑप्शन बी, 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? इसके ऑप्शन है 1 जनवरी 2015 या 1 अप्रैल 2016 या 15 अगस्त 2014 को या 2 अक्टूबर 2015 को। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मछलियाँ मुख्य रूप से किसकी सहायता से सांस लेती हैं? इसके ऑप्शन है फेफड़ों से, त्वचा से, गलफड़ों से या मुंह से। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, गलफड़ों से मछलियाँ मुख्य रूप से सांस लेती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिवस कब मनाया जाता है? इसके ऑप्शन है 5 जून को या 7 अप्रैल या 1 दिसंबर को या 11 जुलाई को। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? इसके ऑप्शन है मगरमच्छ, समुद्री कछुआ या गंगा डॉल्फिन या हेलसाई। का सही जवाब है ऑप्शन सी, गंगा डॉल्फिन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मनुष्य की लाल लाइवा में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? इसके ऑप्शन है पेप्सिन, रेनिन या टाइलिन या लाइपेज। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, टाइलिन। मनुष्य की लार में टाइलिन एंजाइम पाया जाता है।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? इसके ऑप्शन है वित्त मंत्री, गृह मंत्री या राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, प्रधानमंत्री। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी को 1 डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगता है? इसके ऑप्शन है 4 मिनट या 15 मिनट या 1 घंटा या 24 घंटे। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, 4 मिनट। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? इसके ऑप्शन है पीयूष ग्रंथि, थॉयराइड ग्रंथि, अग्न्याशय या यकृत। का सही जवाब है ऑप्शन डी, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत या जिसे लीवर भी कहते हैं होती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, एंटीबायोटिक पेनिसिलिन की खोज किसने की? इसके ऑप्शन है लुई पास्चर, एडवर्ड जेनर, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग या जोनास सॉल्क। का सही जवाब है ऑप्शन सी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध उपन्यास गोदान गबन और कामभूमि के लेखक कौन है? इसके ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, मुंशी प्रेमचंद या सुमित्रानंदन पंत। का सही जवाब है ऑप्शन सी, यह सभी मुंशी प्रेमचंद के प्रसिद्ध उपन्यास हैं गोदान गबन और कामभूमि। अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस शहर में आरंभ की गई थी? इसके ऑप्शन नई दिल्ली, बेंगलुरु, चेन्नई या कोलकाता। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, कोलकाता में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कंचनजंगा पर्वत शिखर भारत के किस राज्य में स्थित है? इसके ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, सिक्किम। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय मरुस्थल को किस नाम से जाना जाता है? इसके ऑप्शन है गोबी या सहारा या थार या अटाकामा। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, भारतीय मरुस्थल को थार के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? इसके ऑप्शन है बछेंद्री पाल, संतोष यादव या अरुणिमा सिन्हा या प्रेमलता अग्रवाल। का सही जवाब है ऑप्शन ए, बछेंद्री पाल माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, श्रीनगर शहर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की थी? इसके ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार या अशोक या दशरथ ने। का सही जवाब है ऑप्शन सी, अशोक ने श्रीनगर शहर की स्थापना की थी। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको ऐसे ही डेली इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे। और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। आप लोगों को कमेंट करके जरूर बताना है कि आपने 50 प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के जवाब आपको पहले ही पता थे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।